अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ टी एच। टी एच की थे की आवाज़। टी एच बेसिकली दो आवाज़ें देता है, थे की भी देता है और दाल की भी देता है। आज की जो साउंड है वो थे की है, इससे अगली वीडियो में हम दाल की आवाज़ पढ़ेंगे। टी एच जब थे की आवाज़ देता है तो इसके लिए डिक्शनरी में जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरह का होता है। इस सिंबल को अगर आप ज़हन में लाएं, साइंस में जो थीटा का साइन होता है वो तकरीबन इसी तरह का होता है। इसको आप अगर उससे रिलेट कर कर ज़हन में रखेंगे तो आपको जो है वो याद करने में आसानी होगी। तो जैसे आपको आसानी हो उस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। तो टी एच जब थे की आवाज़ देता है तो उसके लिए सिंबल जो है वो ये होता है और ये थे की आवाज़ देता है। इसके एग्जांपल्स को देखते हैं। थिक, थिन, थॉट। इन तमाम एग्जांपल्स में टी एच थे की आवाज़ दे रहा है। यहाँ पर टी कोई अलहदा साउंड नहीं दे रहा, एच कोई अलहदा नहीं दे रहा, बल्कि टी एच दोनों मिलकर कंपाउंड साउंड दे रहे हैं और इन दोनों की जो इकट्ठी साउंड है वो थे की है और उसका जो सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन है वो इस तरह का है। ये जो बाकी सिंबल्स आपको नज़र आ रहे हैं, छोटा आई इसमें और उल्टा सी के बाद कॉलन, अगर आपको ये इस वक्त मालूम नहीं हो रहा है तो इससे मेरे पहले वाली वीडियोस पर जाएं, वहाँ से इनको समझें, देखें। इस पेज को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। वस्सलाम।